अब आज आप यहां से डिस्चार्ज हो जाओगे, तो जिस दिन हम पहले दिन अस्पताल में भर्ती होते हैं तो इलाज बहुत होता है। ये जांच कराओ, वो जांच कराओ, ये गोली लाओ, ये बाटल लाओ, इंजेक्शन लाओ। बीमार व्यक्ति तो पलंग पे लेटा है, पर जो साथ में है वो तो घोड़ा बन जाता, फिर दौड़ है, फिर ये है, फिर आ है। पर धीरे धीरे जब अस्पताल में भर्ती होते हो तो इलाज कम होता जाता है, और जब ठीक हो जाते हो, जिस दिन छुट्टी होनी होती है तो डॉक्टर बुलाता है और कहते भैया बिल्कुल तुम ठीक हो, तुम बिल्कुल ठीक हो, पर एक बात तो है। डॉक्टर कहे, बोले का? बोले अब एक गोली तुम्हें परमानेंट बंध गई। चलो हमारे पुजारी जी आ गए गौशाला से, कथा सुनबे, अब जाने दीजिए। चलो चलो निकल, सलाम, आराम से जाइए, हैं? रात में हम आ रहे हैं। तो डॉक्टर कहता है, डॉक्टर कहता है, डॉक्टर कहता है कि तुम्हारी छुट्टी हो रही है, अब ये सब दवाई बंद, पर एक गोली तुम्हें परमानेंट बंद गई। अब बात तो लेते ही रहियो, बाप का बाऊ ने छूट है, अब छोड़ दो तो मार जाओ। ऐसा ही हम तुम्हारी छुट्टी कर रहे हैं, अब तुम्हारा पूरा इलाज बंद, पर एक गोली तुम्हें परमानेंट बंद गई आखिरी सांस तक, और वो गोली को नाम है राम नाम की गोली। जब आखिरी सांस तक लेते रहियो, ना मार जाओ। ये गोली तुम्हें आखिरी सांस तक लेनी है, अब इसको बंद नहीं करना है। और वो गोली क्या है? भगवान का नाम, इसे लेते रहना, इसे बंद मत करना। कोई कुछ भी कहे, वही कुछ भी कहे, इस गोली को लेना बंद मत करना। आज की कथा यहां से प्रारंभ है, ध्यान से सुनना। वो गोली कौन सी है, वो अस्पताल कहां है? आपके घर में बेडरूम होगा, आपके घर में बाथरूम होगा, आपके घर में किचन रूम होगा, आपके घर में स्टोर रूम होगा, आपके घर में ड्राइंग रूम होगा, है कि नहीं है? सबके घर में है। इतने रूम आप सबके घर में हैं, बस एक रूम और बना लेना घर में जाके। एक रूम और बनाना है। बेडरूम है, ड्राइंग रूम है, स्टोर रूम है, बाथरूम है, किचन रूम है, गेस्ट रूम है। बच्चों, कई लोगों के घर में मेहमानों के लिए अलग कमरे होते हैं, पर जो रूम अब हम बताने वाले हैं वो अपने घर में जरूर बनाना, वरना गड़बड़ हो जाएगा। उस रूम का नाम है अपने घर में एक कंट्रोल रूम भी बनाना, जिससे पूरे परिवार को कंट्रोल किया जा सके। क्योंकि सब रूम होते हुए भी आज घर में आपके कंट्रोल रूम नहीं है, और कंट्रोल रूम नहीं होगा तो पूरे रूम बेकार। कितना रूम तुमने बनवा लाए हो, पर अगर हम घर में कंट्रोल रूम नहीं है तो सारे रूम बेकार। एक घर में ऐसो कमरा बनाओ, कोई गड़बड़ करने लगे 2-4 दिन को बंद कर दे के जब दिमाग ठिकाने आए, जब इनकार है में से। ऐसा एक कमरा हर घर में हो। एक लक्ष्मण रेखा होनी चाहिए हर घर में, जिसका नाम कंट्रोल रूम है। हमारे घर के बूढ़े बुजुर्ग वही कंट्रोल रूम है। जिस दिन तुम्हें माता पिता की डांट खराब लगने लगे, समझ लेना तुम्हारा विनाश का समय आ गया। तब और कुमत बसी विपरीता, गोस्वामी जी कह रहे हैं, जब अपनों की बात खराब लगने लगे और परायों की बात अच्छी लगने लगे, अपनों की बात खराब लगने लगे और परायों की बात अच्छी लगने लगे, तो समझ लेना
कि तुम्हारा विनाश का समय आ गया। लक्ष्मण रेखा, राम की पत्नी, लक्ष्मण की मां, भरत की भाभी, दशरथ की बहू, जनक की बिटिया, एक लक्ष्मण रेखा नाक गई, रावण ने हरण कर लिया। अगर सीता जी लक्ष्मण रेखा ना नाकी होती तो क्या रावण सीता का हरण कर पाता? कभी नहीं कर सकता था। इसलिए अपने घर में सब रूम होने के बाद एक कंट्रोल रूम जरूर बनाना, जिसका नाम है घर के बूढ़े बुजुर्ग। आज कोई किसी को परिवार में झुकना ही नहीं चाहता, कोई नहीं झुकना चाहता किसी को। और एक बात और सुन लेना, अकड़ना मुर्दे की पहचान है, झुक जाए वो इंसान है। मुर्दा कभी झुकता नहीं है, मरने के बाद आदमी अकड़ जाता है। और जो ज्यादा अकड़ रहा होए, जो ज्यादा अकड़त होए परिवार में, या आदमी कहते हम काय सुने, हम काय झुकें। कई बार लोग घर में कहते हम क्यों झुकें, और जो व्यक्ति घर में या पड़ोस में, गांव में, देश में ये कहे कि हम क्यों झुकें, उसको मुर्दा घोषित कर देना। वो मर चुका है, अब वो झुकने वाला नहीं है। क्योंकि जिंदा होता तो झुक जाता, वो मर गया है इसलिए अब झुकने वाला नहीं है। आज घर में कोई किसी को नहीं झुकना चाहता। सास कहती है यूं तो बहू कहती है क्यों, सास कहती है यूं, बहू कहती है क्यों। और घर में महाभारत चालू, प्रस्तुत करता वॉशिंग पाउडर निरमा, है ना। कोई किसी को झुकना नहीं चाहता। झुकना सीखो। अकड़ गए हो तो समझ लेना कि तुम मर गए हो। पति और पत्नी, आज की हालत क्या है, पति कहता है तुम चंद्रमुखी, मैं सूर्यमुखी, तुम भी दुखी और हम भी दुखी, है ना। पति पत्नी से कहता है तू चंद्रमुखी, मैं सूर्यमुखी, तू भी दुखी और मैं भी दुखी, चलो छत से कूद जाए, हम भी सुखी और तुम भी सुखी, है ना। झुकना सीखो। भगवान से एक प्रार्थना करना, भगवान से एक प्रार्थना करना, ठाकुर जी रूखी रोटी देना, पेट भर लेंगे। रूखी रोटी देना, पेट भर लेंगे, पर परिवार के साथ बैठकर खाने का मौका दे देना। रूखी रोटी दे देना, पर परिवार के साथ बैठकर खाने का मौका दे देना। कई बार भोग तो 56 होते हैं, पर परिवार नहीं होता है। अब परिवार अगर हो तो रूखी रोटी में स्वाद है, और अपने ना हो तो 56 भोग भी बेकार है। माता पिता को टाइम दो, थोड़ा सा टाइम सुबह माता पिता को दो, थोड़ा सा टाइम शाम को दो। पर आजकल माता पिता की जा हालत है, एक नाती अपनी दादी के लगांगा, बोले दादी, ए दादी तुम कबे मर हो। नाती बोलो दादी तुम कबे मर हो। दादी बोली बेटा हमारे मरे से तुम्हें का फायदा। भाई मान के चलो हम मर भी जाएं तो तुम्हें का फायदा। बेटा जा तुमने काय पूछी। नाती बोलो कि दादी हमें फायदा नहीं है, पर हमारी मम्मी को फायदा है। बोले हमारे मरे से तुम्हारी मम्मी को क्या फायदा। बोले रात में मम्मी पापा से कह रही थी कि अगर मम्मी मर गए हैं सास, तो उनको कमरा अपन 5,000 रुपया महीना के किराए से दे दे। अभी तो 5,000 रुपया की आय बढ़ जाए।
ये हालत सब परिवारों की है। प्रेम रखो, दो काम एक साथ करना। कभी कभी परिवार के लोग बैठ के एक साथ भोजन करना, कभी कभी परिवार वाले एक साथ बैठ के भोजन करना, और कभी कभी परिवार वाले एक साथ बैठ के भगवान का भजन करना। जहां भोजन और भजन एक साथ होता है वो परिवार टूटते नहीं हैं। आज भोजन भी अलग है और भगवान को भजन भी अलग है। हमने खाली भगवान के मंदिर जाना धर्म समझ लिया, हमने खाली रामायण पढ़ना धर्म समझ लिया, हमने गंगा जी गोवर्धन गिरिराज जाना धर्म समझ लिया, जबकि धर्म की परिभाषा कुछ और है। हमने रामायण पढ़ना तो चालू किया, पर संस्कारों को पोटली में बांध के रख दिया। आज गीता